जो अभी पंजाब एंड हरियाणा का टाइपिंग टेस्ट होने वाला है, तो उसकी स्पीड आपको कैसे लानी है, मतलब ऐसी शीट लेके इसको देख देख के अपने को यहाँ करना है टाइप। ये सॉफ्टवेयर है कि एम एस वर्ड, इसमें जो भी मिस्टेक्स होगी वो आपको रेड रेड में हाईलाइट कर दिया जाएगा। जैसे कि अभी मैंने 10 मिनट का टाइम लगा के मेरे वर्ड्स हुए 364, और ये यहाँ पे 364, और जो मेरी रेड रेड मार्क है ये है मेरी 13। तो ये हुआ 351 डिवाइडेड बाई 10, तो 35.1 की स्पीड आई है। और वहाँ पे अपने को चाहिए कि 30 वर्ड्स पर मिनट की स्पीड, और मेरी अभी आ रही है 35.1 की। और ये तो काफ़ी इसमें हार्ड वर्ड्स भी थे, काफ़ी डिफ़िकल्ट वर्ड्स थे, तो इसलिए कम आई है। वैसे मेरी 37 38 तक भी आ रही है, और मैंने 1 महीने पहले ही स्टार्ट किया है।